Yes, ma'am. Now you can start. All the best. A very good morning to all of you. I, Vandana Banga, Joint Secretary, IAPT RC1, welcome you all to this session and request Dr. M.S. Bhandari, Secretary, IAPT RC1, to give introduction about Professor Vedratna, in whose memory this lecture is being organized every year since 2013. But before I hand over to Dr. Bhandari, it's very important for all of us to be on the same page, and I will just reiterate few instructions which we all must take care of. I request all the members to register by their registered name. Some of the names are a little different, so whatever name you have registered with, please register yourself by that name. Kindly mute yourself and keep your videos off for some time so that we all are on the same page and we can enjoy the session. Make sure that you have a good Wi-Fi connectivity. In case of any questions during the session by Dr. Aswal, you are requested to post your questions in the Q&A section only and not on the chat window. After some time before the session gets over, there will be a link shared with all of you to mark your attendance, to give your certificates in time. So please make sure that all of you mark your attendance in that sheet by clicking on that link, which we will post in the chat window soon. And at the end of the session, we will have a group photograph with Dr. Aswal. So stay tuned and be there till then. And over to Dr. Bhandari now. Good morning, everyone. It's my privilege and pleasure on behalf of IAPT RC1 to welcome our distinguished guest, Dr. D.K. Aswal, Director, NPL. I welcome all the renowned personalities with us on webinar today. Dr. Nakul Parashar, Director, Vigyan Prasar, Shri Pramod Kumar, PK, Joint Secretary, Academic CBSC, Shruti Bodhji, son of late Professor Vedratna, Deputy Director, North District, Directorate of Education, K.S. Upadhyay, Deputy Director of Education, East District, Dr. Rajesh Kumar, Chairman of Happiness Curriculum of Delhi Government and Principal Diet, Daryaganj, Physics Faculty of NCRT and Regional Institute of Education, Dr. Ashok Kumar Pandey, Director, Elcon Group of Schools, Dr. D.K. Pandey, Principal, N.C. Jinder Public School, Punjabi Bagh, Sri S.L. Arora Ji, a renowned author in physics, all the past and present executive committee members of IAPT RC1. First of all, I would like to share the joy of having Professor C.K. Thakur, one of the founder members of IAPT RC1 with us. Welcome, sir. Other members are past president of IAPT, Dr. O.P. Sharma, Sri Surat Prakash Ji, Sri Anil Kumar Ji. I welcome them all. We also have honorable guests from Delhi State Science Teachers Forum. Welcome to all. I acknowledge and welcome all the participants in the 8th Vedratna Memorial Lecture. IAPT was established in 1984 by the great visionary, late Dr. D.P. Khandelwal. Since then, it has grown into a major and well-reputed organization with more than 8,000 life members. The members include research workers, science administrators, science-savvy enthusiasts, university, college, and school teachers. RC1 Delhi, Haryana has been organizing various programs for promotion of physics and physics education. One of the main events organized by IAPT RC1 every year is Professor Vedratna Memorial Lecture. Professor Vedratna was an experimental physicist of repute. He had more than 40 articles on innovative experiments to his credit in various journals. He started his career as a teacher of physics. Excellent practical work by his students and demonstration of experiments in theory classes was his specialty. He retired as a professor of physics education at National Council of Educational Research and Training. He obtained 6 patents during his career, including one for NCERT. It's very interesting to reveal that
He received a National Award for Scientist and Technologist of the National Research Development Corporation on Independence Day 1967 for one of the patented inventions. He telecasted about 100 TV lessons in physics at Delhi Doordarshan during 1961 to 1974. He had been associated with Indian Association of Physics Teachers as Vice President and Regional Secretary. He was a life member of Amateur Astronomers Association of Delhi, Confederation of Indian Amateur Astronomers, Astronomical Society of India, and Indian Astronomical Society. After retirement, he established an observatory, R.N. Rai Vedshala, at his home with the objective of popularizing astronomy-related activities in schools. He organized various activities in physics as well as astronomy in school and colleges. In 1997, CIAA awarded him the title Veteran Amateur Astronomer of North India. In 1996, he started a project on low-cost laser experiments for children. He published several innovations in this field also. Under his guidance, a comprehensive laboratory manual of physics for class 11th and 12th was published by NCERT, which became very popular. In order to commemorate his death anniversary every year, IAPT organizes Professor Vedratna Memorial Lecture since 2013. IAPT RC1 has the privilege of memorial lectures delivered by eminent physicists of the country, like Professor Kishan Lal, former director NPL and then president Indian National Science Academy, Dr. C.K. Ghosh, former director National Center for Innovation in Distance Education, IGNU, New Delhi, Professor Ajay Kumar Ghatak, former professor of physics, IIT Delhi, Professor Roop Manjari Ghosh, Vice Chancellor, Srinagar University, Professor D.K. Awasthi, director MIT Institute of Nanotechnology, MIT University, Professor Neeraj Khare, Professor of Physics, IIT Delhi, Professor P.K. Joshi, Professor Homi Bhabha Center for Science Education, TIFR Mumbai, and President International Junior Science Olympiad. This year also, we have got an opportunity to enlighten our vision by the presence of Dr. D.K. Aswal. इसके साथ ही एक बार फिर मैं बड़ी विनम्रता के साथ यहाँ वेबिनार पर उपस्थित सभी गणमान्य अतिथियों एवं सहभागियों के मध्य आपका स्वागत करता हूँ. धन्यवाद. थैंक यू डॉक्टर भंडारी. नाउ आई वुड रिक्वेस्ट प्रोफेसर वीपी श्रीवास्तवा, प्रेसिडेंट आईएपीटी आरसी1, टू इंट्रोड्यूस द डिस्टिंग्विश्ड स्पीकर ऑफ टुडेज लेक्चर. ओवर टू डॉक्टर वीपी श्रीवास्तवा. Sir, you need to mute yourself. Unmute yourself. Hello? You need Hello? To unmute Hello? Yourself. Good morning, everyone. It's my pleasure and Hello. Hello. And honor. Hello. Yes, sir. It's my pleasure and honor to say a few words about. Hello. Sir, please continue. No issues. It's my pleasure and honor to say a few words about today's distinguished speaker, Dr. D.K. Aswal. Dr. D.K. Aswal took over the charge of Director and National Physical Laboratory, New Delhi, with effect from 15 December 2015, maintaining liaison with his position as outstanding scientist at Bhabha Atomic Research Center, Department of Atomic Energy, Government of India, Mumbai. It's also a pleasure to know that from 2012 to 2015, Dr. Aswal has also served as Secretary, Atomic Energy Education Society, Mumbai, which is an autonomous institution under Department of Atomic Energy. This institution currently administers 32 schools, junior colleges at different locations in India and provides education to over 2,700 students. After completing MSc in Physics Gold Medalist from Garhwal University in 1985, Dr. Aswal joined BARC through the Training School Batch of the Year 1986, 30th Batch. He later obtained PhD in physics from Mumbai University and subsequently carried out postdoctoral research work at Research Institutes of Electronics, Japan,
He is condensed matter physicist of international repute and has made several outstanding contributions in the areas of molecular electronics, physics of organic films and their applications, thermoelectric power generators and gas sensors. He has edited 3 books, contributed 20 book chapters, published over 250 peer-reviewed journal papers, filed 3 patents, and secured the trademark of Bharatiya Nirdeshak Dravya B&D, the Indian certified reference materials. His current focus is to enhance the metrological capabilities of India at par with international standards for continuous improvement of the quality and safety of life in the country and making CSR NPL as a growth engine of the nation by supporting industries and strategic sectors through APEX calibration facilities. As a member of International Bureau of Weights and Measures, BIPM, France, Asia Pacific Metrology Program, APMP, and International Union of Pure and Applied Physics, IUPAP, he ensures that the country's interest and international level are fulfilled. He is a crusader of strengthening the quality infrastructure, metrology, accreditation, and standards of India for its quick transformation from a developing state to a developed state. As a president of Metrological Society of India, New Delhi, and chairman, member of various national committees, Dr. Aswal ensures that national policies, academia, strategic sectors and industries are benefited from the quality infrastructure of the country. I now invite Dr. Aswal to please deliver his talk. Sir, Aswal sir, can I share your screen? Kindly unmute, sir. Sir, kindly unmute yourself. Yeah, now I have unmuted myself. And can you see the screen now? Yeah, sure. Yes, sir. Yes, sir. Sure. Yes, sir. So, namaskar. And I'm indeed privileged to deliver this 8th Professor Ved Ratna Memorial Lecture. जैसे आप लोगों ने बताया कि प्रोफेसर वेद रत्न ने कितना सारे काम किए हैं देश के लिए और उस श्रृंखला में आज जो मैं ये लेक्चर दूंगा ये जो कोविड की जो महामारी है उसके रिस्पेक्ट में इंडिया को अगर रिसर्ज करना है तो हमें क्या करना चाहिए इसके बारे में मैं थोड़ा सा हाईलाइट करूंगा फिजिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से या किसी भी साइंस पॉइंट ऑफ व्यू से जो सबसे अल्टीमेट चीज है आज के दिन में वो है आपकी एसआई यूनिट्स और जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं देयर आर 7 एसआई यूनिट्स मीटर सेकंड एम्पियर केल्विन मोल कैंडेला एंड दे हैव बीन रिसेंटली रीडिफाइंड सिंस मे 20, 2019 इन टर्म्स ऑफ द फंडामेंटल कॉन्स्टेंट्स तो मीटर को अब हम स्पीड ऑफ लाइट से मेजर करते हैं सेकेंड को फ्रीक्वेंसी से एम्पियर को इलेक्ट्रॉन चार्ज से केल्विन टेम्परेचर को बोल्ट्जमैन कांस्टेंट से मोल को एवोगाड्रो नंबर से और कैंडेला को क्वांटम एफिकेसी केसीडी से इन सब का इंपॉर्टेंस क्या है अल्टीमेटली हम जब साइंस करते हैं या टेक्नोलॉजी करते हैं तो हमारा जो गोल है वो वेल डिफाइंड है यूनाइटेड नेशंस के थ्रू और जो ये 17 सस्टेनेबल गोल हैं कि हमको पॉवर्टी नहीं होनी चाहिए हंगर नहीं होना चाहिए अफोर्डेबल क्लीन एनर्जी नहीं होनी चाहिए क्लीन सैनिटेशन होना चाहिए ऑल दी 17 विच आर लिस्टेड ऑन दिस वन एंड वन ऑफ देम विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ऑल ऑफ देम आर इंपॉर्टेंट बट लेट अस पुट एट द 9 द इंडस्ट्री इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर दैट इज वन ऑफ द की दैट ड्राइव्स द कंट्री फॉर द इकोनॉमी एंड दीज गोल्स ये सारी दुनिया के लिए है सारी कंट्रियों के लिए और हर एक इंसान के लिए है और इसको इम्प्रूव करने के लिए खासकर जो गरीबी है भुखमरी है पानी की समस्या है इसके लिए साइंटिफिक कम्युनिटी की सबसे बड़ी जिम्मेदारी बनती है अब इस फिगर को जो मैं जनरेट करता हूं और दिखा रहा हूं आपको कि एज ए सिटीजन एज ए इंडिविजुअल पर्सन वेयर डू आई स्टैंड कोई भी चीज है कोई भी बंदा है कोई भी इंसान है
वो गवर्नमेंट, यूनिवर्सिटी साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इंडस्ट्री, सिविल सोसाइटी एंड मीडिया, इनमें से किसी को पाएगा अपने आप में। तो जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज हैं उनका काम है पॉलिसी बनाना, रेगुलेशन लेके आना, फाइनेंस लेके आना। यूनिवर्सिटी का काम है एजुकेशन देनी, R&D करनी, इंक्यूबेटर बनाना, स्पिन ऑफ बनाना। सिविल सोसाइटी एंड मीडिया जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दैट प्रोवाइड्स ए कोलैबोरेटिव प्लेटफॉर्म। एंड इंडस्ट्री का काम है प्रोडक्ट बनाना, सर्विसेज बनाना, एंटरप्रेन्योर वेंचरिंग करना। अब ये जो चारों पिलर्स हैं, जो चारों हेलिसेस हैं, ये आपस में बंधे कैसे? बहुत ऑफन, वेरी ऑफन व्हाट वी ब्लेम ईच अदर। इंडस्ट्री ठीक नहीं करी है, यूनिवर्सिटी वाले बोलते हैं कि इंडस्ट्री का काम ठीक नहीं, इंडस्ट्री कहते हैं यूनिवर्सिटी का काम ठीक नहीं है, हम कहते हैं गवर्नमेंट की पॉलिसीज नहीं है, फिर सिविल सोसाइटी बोलती है कि कोई ढंग से काम हो नहीं रहा या कभी बहुत अच्छा काम हो रहा है। मोस्ट अनफॉर्चुनेट पार्ट इज दैट वी हैव नेवर अंडरस्टूड व्हाट बाइंड्स देम ऑल ऑफ देम। एंड इफ यू सी दिस टर्म, द क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इज द टर्म दैट इज कॉइंड बाय यूनाइटेड नेशंस इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन यूनिडो, which is the binding force for these four helices. And quality infrastructure is nothing but it allows you to give you an accurate measurement. Say, for example, when we say that the policy of the country is that the noise pollution during the daytime should be 65 dB. How does the government make that policy of 65 dB? Because it should probably be done by the scientific community by mapping the entire nation and seeing that how much noise is good enough for the human beings. And when the noise is below the limit, obviously the media will propagate that we are in safe conditions. Agar noise jyada ho gaya, to obviously civil society or media usme halla machayegi ki bhai pollution hamara theek nahi hai. Industry ka role kya hai? कि जितने भी नॉइज सोर्सिंग वाले हैं या जो पॉल्यूशन वाले हैं वो करें और इक्विपमेंट बना के दें जो एक्यूरेटली मेजर हो। तो इन चारों चीजों में आप देखेंगे कि जो क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसका काम एक्यूरेट मेजरमेंट प्रोवाइड करना है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नाउ ये जो यूनिडो की रिपोर्ट है, यूनाइटेड नेशंस इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, वो क्लियर कट बोलती रहती है कि डेवलपिंग कंट्री तब तक डेवलपिंग रहेंगी जब तक कि उनके पास में फंक्शनल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर प्लेस में ना हो। और वो फंक्शनल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है, दैट आई विल एक्सप्लेन यू इन लिटिल डिटेल। सो क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर, मोस्ट ऑफ द पीपल इवन इन इंडिया, इवन इन द वेरी साइंटिफिक कम्युनिटीज, दे अंडरस्टैंड कि हमारे रोड अच्छी हो जाए, हमारी बिजली अच्छी हो जाए, इसको हम क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर बोलते हैं। जो क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके तीन मेन पिलर हैं इंटरनेशनली, मेट्रोलॉजी द साइंस ऑफ मेजरमेंट, एक्यूरेट मेजरमेंट विच इज डेल्ट बाय द इंटरनेशनल ब्यूरो ऑफ एशियन मेजर, एट एशिया लेवल इट इज डन बाय एशिया पैसिफिक मेट्रोलॉजी प्रोग्राम। स्टैंडर्ड हमारे पास में ISO, एवरीबडी नोज IES, IEC, एंड एक्रेडिटेशन इज IAF, PAC, ILAC एंड APLAC। कमिंग टू द इंडियाज पॉइंट ऑफ व्यू, नेशनल फिजिकल लेबोरेटरी इज द National Meteorology Institute of the country, and it is our responsibility to give a measurement to the traceability to SI unit. And for ionization radiation, it is the responsibility of the Bhabha Atomic Research Center. BIS makes the written standard, and the accreditation, that is a third party evaluation of the measurement, is done by for laboratories NABL, National Accredited Board of Testing and Calibration Laboratories. What essentially it gives you the conformity assessment. Conformity assessment means कि जो चीज मैंने कही है ये वही है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरा पानी है और पानी में कहा गया कि आर्सेनिक 50 ppm से कम होना चाहिए, सो इफ यू टेस्ट इन एनी ऑफ द लेबोरेटरी इट विल गिव यू सेम रिजल्ट। एंड देयरफॉर दिस क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इज रिक्वायर्ड बाय एवरीबडी, इट इज रिक्वायर्ड बाय साइंस एंड टेक्नोलॉजीज, इट इज रिक्वायर्ड बाय द रेगुलेटर्स, इट इज रिक्वायर्ड बाय द स्टडी सेक्टर। नो साइंस, नो टेक्नोलॉजी कैन एवर बी progressed without understanding the quality infrastructure. Now, quality infrastructure directly gives you the economy and the quality of life, which I have shown. Quality infrastructure ke teen pillar hain, aur isko PTB Germany ne quantify kiya tha old back in 2009. It is a bit old slide, but the things are more or less same. Metrology, accreditation, aur enable ki marking karke India comes roughly at 45 in marks.
and our exports in billion at in 2009, it is roughly 100 billion. Look other country, United States and Japan, where they are. The France, the kingdom, you know, they have got a higher quality infrastructure and therefore they have got a higher export. So India being a 130 billion, 1.3 billion people country, ये क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर ज्यादा होना चाहिए और पॉपुलेशन के हिसाब से जाए तो हमारा एक्सपोर्ट जो है वो इनसे कहीं ज्यादा होना चाहिए था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये केस है नहीं। हम कई बार बड़े खुश होते हैं कि भाई हम बहुत प्रोड्यूस कर रहे हैं, बहुत चीजें बना रहे हैं कंट्री के अंदर, बट ये जो स्लाइड है ये यूनिडो की है, यूनाइटेड नेशंस इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन की। ये दिखाती है आपको मैन्युफैक्चरिंग वैल्यू एडेड टर्म, MVA. It means when you are manufacturing a product in the country, excluding everything, how much profit we are getting per capita per year. And if you see India, the bottom yellow line, unfortunately, it is roughly $360 per capita per year. Agar aap rupees mein convert karein, to ye 2000 rupiya per capita per person aata hai. Aur itne bade desh ko sambhalne ke liye 2000 रुपया पर कैपिटा पर पर्सन की MVA जो नेट एसेट है वो बहुत कम है, जबकि आप देखेंगे जापान और जर्मनी को दे आर क्लोज टू 10,000. सो दिस इज द वरिंग पार्ट। कई बार हम लिटरेचर देखते हैं, अखबार पढ़ते हैं कि भाई वो पुअर क्वालिटी इंपोर्ट आ रहा है इंडिया से, और आजकल तो एक मुहिम भी छेड़ दी गई है कि जो चाइना से जो प्रोडक्ट आ रहा है हम उसको खरीदें नहीं, सोलर सेल पूरा बेकार आ रहे हैं, घटिया क्वालिटी के आ रहे हैं, पेपर स्टील टायर यू टेक नेम ऑन देम, बट द क्वेश्चन इज दैट व्हाई डू वी अलाउ देम इन आवर कंट्री? क्या जब बॉर्डर पे उनकी टेस्टिंग होती है आर वी नॉट एबल टू टेस्ट देम कि दे आर नॉट मीटिंग द स्टैंडर्ड? ऑन द अदर हैंड इफ यू स्कैन द न्यूज़पेपर्स एंड लुक डिटेल हाउ मेनी टाइम्स इंडियाज एक्सपोर्ट्स आर रिजेक्टेड, आवर फूड, our rice, our medicines, and there are many times that India lags behind in the quality control. It means what? When we are making our products, are we not conscious enough that whatever the products we are making, they are at par with the international standards? And therefore, jo main baar baar baat kar raha tha, pehle bhi baat kar raha tha, ki jo quality infrastructure ki jo understanding honi chahiye har ek scientist ko, har ek educationist ko, har ek पॉलिसी मेकर को, हर एक मीडिया को, अनफॉर्चुनेटली वो थोड़ा लैकिंग है कंट्री के अंदर, और इसलिए हम अपने आप को कोहेरेंट नहीं कर पा रहे हैं। जो मीटर कन्वेंशन था, ये ऐसा नहीं है कि ये पहले नहीं होता था। 1875 से पहले जब पहला मीटर कन्वेंशन फ्रांस में हुआ था, उससे पहले भी यूरोप में कंट्रीज आपस में झगड़ती थी, क्योंकि उनकी जो मीटर की जो डेफिनेशन थी अलग थी, फ्रांस की डेफिनेशन अलग थी और जर्मन की डेफिनेशन अलग थी, और वो दोनों जब ट्रेड करते थे लंबाई की चीजें या वेट की चीजें तो आपस में झगड़ा होता था। तो इट वाज डिसाइडेड ऑन मई 20, 1875 दैट वी विल बी डिफाइनिंग ए यूनिफॉर्म मीटर, ये यूनिफॉर्म किलोग्राम, और ये जो CGPM है, जनरल कॉन्फ्रेंस ऑफ वेट्स एंड मेजर, ये डिप्लोमेटिक ट्रीटी है जिसमें ईच ऑफ द गवर्नमेंट आर ए परमानेंट मेंबर, दोज़ हू हैव गॉट द मेजरमेंट कैपेबिलिटीज, and there are 61 permanent member, and we are fortunate that India is also a member of that. So jo government hai uski member hai, and uski requisite hai ki country ke andar ek national metallurgy institute hona chahiye jo national standard ko rakhe, and national physical laboratory of India is the national measurement institute for India, and as a director of national physical laboratory of India main har saal BIAPM international bureau of weights and measure ki meeting attend karta hu, India ka paksh rakhta hu, एंड मुझे कई बार दुख भी होता है कि हमसे जो छोटी मोटी कंट्रीज हैं, ताइवान है, वियतनाम है, दे आर सर्जिंग अहेड ऑफ अस, और जो ये BIAPM है ये पूरी टेक्निकल टीम बनाती है, पूरी देशों की मेट्रोलॉजी से रिलेटेड चीजों को रखती है, और वो CIPM इंटरनेशनल कमिटी ऑफ वेट्स एंड मेजर में जाती है, और ये फाइनली जितनी भी रिविजन है SI यूनिट्स की वो जो है CGPM को देती है। और जैसे आपको मालूम है कि 2018 की जो BIAPM की मीटिंग हुई थी या CIPM की मीटिंग हुई थी, उसमें ये डिसाइड किया गया था कि जो रिवाइज्ड SI यूनिट्स हैं बेस्ड ऑन फंडामेंटल कांस्टेंट दैट विल बी अप्रूव्ड
एंड वो अप्रूव हुआ था एंड आई वॉज फॉर्चुनेट टू वोट दैट फॉर ऑन बिहाफ ऑफ इंडिया. और ये बिल्डिंग है BIPM की जो फ्रांस में है एंड दिस इज इंटरनेशनल टेरिटरी. तो जो पहला मीटर था वो जो आप ये देख रहे हैं इक्वेटर से लेके पोल तक की जो किसी ने मेजर की थी वो 10,000 किलोमीटर की थी एंड 1/10 millionth ऑफ दैट वाज कॉल्ड 1 meter एंड दैट वाज कन्वर्टेड इनटू अ रॉड ऑफ 1 meter एंड दैट वाज स्टैंडर्ड एट BIPM. उसकी कॉपी सारी NMIs को दी गई थी और ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम इसको डाउन टू द वेंट तक दें. हर बार फिजिक्स वाले या केमिस्ट्री वाले या जब भी हम मेजरमेंट करते हैं हमारा एक ही मकसद होता है कि जो हमारी मेजरमेंट है वो एक्यूरेट हों और प्रिसाइज हों. तो एक्यूरेसी का मतलब ये होता है कि वो ट्रू वैल्यू के क्लोज हो और प्रिसीजन का मतलब होता है रिपीटेबिलिटी. तो जैसे ये एक्यूरेट और प्रिसाइज दोनों हैं, ये आपका प्रिसाइज तो है लेकिन एक्यूरेट नहीं क्योंकि फार अवे है और ये कुछ भी नहीं है. नाउ द क्वेश्चन कम्स कि ट्रू वैल्यू क्या होनी चाहिए. और ये अनफॉर्चुनेटली इंडिया के अंदर ये थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग में कमी रहेगी हम लोगों की कि समहाउ वी कुड नॉट अप्रिशिएट हाउ टू रीच टू द ट्रू वैल्यू. तो जो लीगल डेफिनेशन है मेजरमेंट की वो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ. और ये पिरामिड दिखा रहा हूँ जो मैंने NPL में इरेक्ट किया है. ये ट्रेसिबिलिटी पिरामिड है. ये आप नीचे देख रहे हैं मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट है. चारा मेरे पास स्केल भी है. तो ये स्केल फाइनली SI यूनिट को ट्रेसिबल होनी चाहिए. ये वर्किंग स्टैंडर्ड, रेफरेंस स्टैंडर्ड, सेकंड स्टैंडर्ड, प्राइमरी स्टैंडर्ड, फाइनली इट शुड गो टू द SI यूनिट. तो ईच मेजरमेंट हैज टू डेमोंस्ट्रेट एन अनब्रोकन ट्रेसिबिलिटी चेन टू नेशनल प्राइमरी स्टैंडर्ड एंड ए कैलकुलेशन ऑफ मेजरमेंट अनसर्टेनिटी फॉर ईच ट्रांसपोर्ट इन द चेन. आप ये जाके देखेंगे कि एक सिंपल जो 1 feet का स्केल होता है, रूलर होता है, वो अलग अलग मैन्युफैक्चरर की अलग अलग वैल्यू देता है. क्यों देता है भाई? अगर वो मेजरमेंट अलग अलग वैल्यू देगा तो उसके क्रॉस पॉइंट जो प्रोडक्ट बनेंगे वो अलग अलग बनेंगे और कभी भी वो आपका एक कंप्लीट जब डिवाइस बनाएंगे तो बन नहीं पाएगी. तो जो स्केल है मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट दैट शुड बी गेट कैलिब्रेटेड विद रिस्पेक्ट टू ए वर्किंग स्टैंडर्ड जो हर मैन्युफैक्चरर के पास एक होना चाहिए. वो मैन्युफैक्चरिंग का जो वर्किंग स्टैंडर्ड दैट शुड गेट कैलिब्रेटेड विद द रेफरेंस स्टैंडर्ड. वो रेफरेंस स्टैंडर्ड होना चाहिए लीगल मेट्रोलॉजी के पास में एंड लीगल मेट्रोलॉजी हैज गॉट 1600 offices across the country and unfortunately majority of us we do not know where they are and wo jaake NPL ke second standard se calibrate karte hain aur hum apne primary standard se calibrate karte hain aur hum ki traceability jo hai hamari we obtain from the SI unit. Therefore if everybody follows this sequence then all the measurement will be equal across the country and therefore anytime we make a product it will be perfect. So since our measurements are not following this traceability pyramid, we definitely have a problem. Of course, NPL was one of the lab that was inaugurated on 4 January 1947. It has got the, look the importance of this lab when it was inaugurated on 4 January 1947. It had 2 nature articles on it. And that is the unique about any of the laboratories in India, we should find 2 nature articles about its accomplishment. And it clearly says that its role is to propagate the measurement system in the country. Of course, again, it's the Act of Parliament, NPL was given the status. So this is what I'm saying that if the nut and bolt, they are not traceable to the BIPM, so they will never match. And humko kai baar dikhta hai, jab hum motor mechanic ke paas jaate hain, to bechara struggle karta hai ek nut and bolt ko fix karne ke. Jabki aap yahi developed nation mein jayenge, पार्ट नंबर से आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं आएगी. तो जो मैकेनिज्म है, अगेन एक बार मैं दोबारा बता देता हूँ कि BIPM में एक स्केल रखी हुई है. अब वो स्पीड ऑफ लाइट से है, वो हर एक NMI में जाती है, NPL UK को जाता है, NIST अमेरिका को जाता है, NPL इंडिया को जाता है, उसके बाद ये रीजनल रेफरेंस लेबोरेटरीज में जाती है, उसके बाद वो 1600 लेबोरेटरीज आर देयर अंडर द वेट्स एंड कंट्रोलर विद देम एंड वहां से एनी मैन्युफैक्चरर कैन गेट दिस एंड सिमिलर इज द केस ऑफ योर मास. तो इवेंचुअली जो 1 kilogram का जो बट्टा होता है वो SI यूनिट को ट्रेसेबल होना चाहिए. अगर ये होगा तो कभी भी कोई दिक्कत कंट्री में नहीं आएंगी. जैसे टाइम बदलता गया, डेफिनेशन बदलती गई. जो मीटर की डेफिनेशन है 1975 में ये एक मीटर था एंड जो 1983 में आकर के ये स्पीड ऑफ लाइट पे आ गई जो कि 1/2997924582 सेकेंड है.
और आप अनसर्टेनिटी देखेंगे तो 10 पावर माइनस 4 से लेकर के दिस अनसर्टेनिटी हैज गॉन टू 10 पावर माइनस 10। जो मीटर की जो यूजफुलनेस है आज के दिन में, हम आप देखते हैं जो कोरोना वायरस है, जो कोरोना वायरस का जो साइज है दैट इज रफली 100 नैनोमीटर। नाउ बिकॉज ऑफ दिस डायमेंशनल मेट्रोलॉजी वी कुड इमेज एन एटम टू द लाइट ईयर्स। तो ये जो मेजरमेंट है, ये मेजरमेंट पॉसिबल हो पाया, एक्यूरेट हो पाया बिकॉज ऑफ दिस एसआई यूनिट्स। जो सेकंड है वो हाइपरफाइन स्प्लिटिंग ऑफ सीजियम एटम की 9192631770 जो हर्ट्ज आती है उससे जनरेट होती है, जबकि हमको मालूम है कि इवेंचुअली सेकंड इज नथिंग बट 1/86400 पार्ट ऑफ ए डे, बट दिस सेकंड डेफिनेशन इज मोर प्रिसाइज। जो मास है वो जो पहला डिफाइन किया गया था, वो डिफाइन किया गया था कि मास ऑफ 1 लीटर ऑफ वाटर एट 4 डिग्री सेल्सियस, बिकॉज उस पॉइंट पे डेंसिटी आपकी मैक्सिमम होती है, तो वो वैल्यू यूनिक होती है। तो 1 लीटर क्योंकि आपका मीटर डिफाइन हो चुका था, तो आपका 1 लीटर डिफाइन हो चुका था, उसके बाद में वहां से जो मास आया दैट वॉज कन्वर्टेड टू प्लैटिनम इरिडियम बार एंड दैट वॉज कॉल्ड 1 किलोग्राम एंड दैट वॉज केप्ट इन द BIPM एंड उसकी जो कॉपी है वो NPL में आई है एंड दैट इज नॉट नोन एज द NPK 57। पर लेकिन जो आर्टिफैक्ट है दे कीप चेंजिंग ऑन देयर बिहेवियर। बहुत सारा एक्सपेरिमेंटेशन हुए थे कि जहां पे ये मालूम किया गया कि जो IPK जो पेरिस में रखा हुआ है उसका मास चेंज हो रहा है एंड दैट वाज डन बाय इनॉर्मस एक्सपेरिमेंटेशंस एंड फाइनली इट वाज फाउंड दैट यस दिस इज चेंजिंग इन इफ यू लुक द K57 इंडिया मास इट इज ऑल्सो चेंजिंग। सो बाद में ये डिसाइड किया गया कि इट शुड बी डिफाइंड इन टर्म्स ऑफ फंडामेंटल कॉन्स्टेंट्स। दो फंडामेंटल इक्वेशंस हैं, E=mc2 एवरीबॉडी नो, सेकंड इज E=hν/hf। आप यहां से अगर देखेंगे तो m बिकम्स hν/c2 और hf/c2, इट मींस मास इज रिलेटेड टू द प्लैंक कॉन्स्टेंट एंड द फोटोग्राफ व्हिच इज शोन देयर इज नोन एज द ब्रायन किबल एंड दिस इज द पर्सन हु रिलेटेड दीज टू एक्सपेरिमेंटली एंड ही टुक 44 years of his hard work to realize this dream and finally he could get this balance which is known as the Kibble balance and this defines mass in terms of the Planck constant. And these are the countries, those who have participated in intercomparisons, and if you can see here the NPL India is very much here. Similarly, now we come to the temperature. Nowadays, everybody sees the temperature monitoring and the triple point of water was the earlier reference. Now it has become based on the Boltzmann constant. Ampere, earlier the textbook says that 1 meter apart in vacuum two infinite length wires exhibiting this force of 2×10⁻⁷ N/m. Now it has become based on the Coulomb charge, electronic charge of 1.6×10⁻⁹ Coulomb. Mole, everybody knows, earlier it was the number of 12 C atoms in a 12 gram of 12 carbon. Now it is simply the number which is called the Avogadro number. So in nutshell, what has happened over last 130 years, the SI units are defined in terms of the fundamental constants. Now these fundamental constants are invariant in time and space as of now, until unless we try to travel by speed of light. So in my opinion, these definition will continue for several hundred of years, though there will be improvement in their values. Now these are the standards where the uncertainty is assumed to be zero. So any measurement has to be compared with respect to these SI units. In the center, I am there after voting for the this revision of SI unit, and that was indeed a very privileged moment for my life. To summarize, kilogram, meter, second, ampere, Kelvin, mole, candela, these are the values which are given, which are the fixed constants. And any measurement, jo main bar-bar repeat kar raha hu, should be traceable to these values. Otherwise, har ek agar standard alag-alag hai world ke andar,
will end up getting the different measurements and they will never ever to match. So इसलिए चाहे वो साइंस हो, चाहे वो टेक्नोलॉजी हो, चाहे वो इनोवेशन हो, चाहे वो पॉलिसी मेकिंग हो, चाहे वो इंटरनेशनल ट्रेड हो, वो तभी सक्सेसफुल होंगे जब सारे के सारे मेजरमेंट इन 7 SI यूनिट को फॉलो करेंगे. तो उसको कमोमोरेट करने के लिए NPL में SI यूनिट्स ऑफ वॉल बनाई थी, जिसमें बटरफ्लाई बनाई है, ये काफी पॉपुलर हुई है. एंड हैप्पी टू टेल दैट NPL में ये पहली वॉल ऑफ SI यूनिट है जो कहीं भी वर्ल्ड में है. आज नहीं तो हिस्ट्री में इट विल बी रजिस्टर्ड. तो आप कोई भी मेजरमेंट करें, जो राइट हैंड साइड में जो है ये सारे ड्राइव्ड यूनिट्स हैं और इवेंचुअली दे विल फॉल बैक टू द SI यूनिट. तो NPL क्या करता है कि NMI है, तो हम अपनी कैपेबिलिटीज को BIPM की वेबसाइट में डालते हैं और सारी NMI वहां पे डालते हैं और इंडिया की कितनी कैपेबिलिटीज है उसके हिसाब से हमारा इंटरनेशनल ट्रेड आसान हो जाता है. तो अगर दो NMI बराबर हैं, उनके पास उनकी जो मेजरमेंट कैपेबिलिटीज बराबर हैं, प्राइमरी स्टैंडर्ड बराबर हैं, तो उन दोनों के इंटरनेशनल ट्रेड में कभी भी फर्क नहीं पड़ेगा. तो दो चीजें हैं, जो प्राइमरी स्टैंडर्ड है दैट शुड बी इक्वल टू दैट कंट्री जिससे हम इंटरनेशनल ट्रेड कर रहे हैं, और उस कंट्री में जितने भी मेजरमेंट इक्विपमेंट है वो वहां से कैलिब्रेट होने चाहिए. तो फॉर एग्जाम्पल जो एक्सपोर्ट लैब में जो आदमी बैठा हुआ है, जो लैबोरेटरी है, उसके सारे मेजरमेंट अगर NPL से ट्रेसेबल हैं, सिमिलरली अमेरिका अगर उनको अमेरिका से ट्रेड करना है, अमेरिका के सारे इक्विपमेंट अगर NIST जो उनके NMI वहां से ट्रेसेबल हैं, तो हमारे मेजरमेंट इक्वल होंगे एंड इंडिया एंड अमेरिका विल नेवर फेस एनी ऑफ द प्रॉब्लम्स इन द ट्रेड बैरियर्स. अनफॉर्चुनेटली ये मेजरमेंट इक्विपमेंट जो है वी जस्ट नो सम टाइम बिकम कंप्लिसेंट एंड वी डू नॉट फॉलो द रिग्रेस प्रोसीजर्स. सो जैसे मैंने बताया कि जो मेटलॉजी है दैट इज रिक्वायर्ड फॉर द ग्लोबल ट्रेड, ग्लोबल इंडस्ट्री है. कई बार आपने देखा होगा कि जो मल्टीनेशनल कंपनियां कुछ पार्ट इंडिया में बनाती हैं, कुछ अमेरिका में बनाती हैं, कुछ वहां बनाती हैं और आके असेंबल किसी कंट्री में कर लेती हैं. वो इसलिए पॉसिबल है कि सबके पास एक ही मेजरमेंट है. इंडिया में अभी हमारी कंपनीज जो हैं वो इसलिए नहीं कर पाई हैं कि अभी हम मेजरमेंट को उतना हमने इंपॉर्टेंस दिया नहीं है. हेल्थ केयर है, फूड सेफ्टी है, पोल्यूशन कंट्रोल है, क्लाइमेट चेंज है, इकोनॉमिक सोशल है, बैरियर है, रेगुलेशन है, फॉरेंसिक है, सिक्योरिटी है. नथिंग विल मूव विदाउट एक एक्यूरेट मेजरमेंट. हर बार बात होती है कि भाई हम इंडस्ट्री 1.0 हमने मिस कर दी, इंडस्ट्री 2.0 हमने मिस कर दी, इंडस्ट्री 3.0 में हमने थोड़ी सॉफ्टवेयर IT बनाई, अब इंडस्ट्री 4.0 है, अब साइबर फिजिकल सिस्टम का जमाना आ रहा है, सो वी विल डू देयर. यू सी अनफॉर्चुनेटली इफ वी डू नॉट वरी अबाउट द मेजरमेंट पार्ट वी आर गोइंग टू मिस ऑल दिस इंडस्ट्रियल रिवोलाइजेशन. विल बी ओनली वर्किंग एज ए trained manpower for them, a worker for the multinationals. Until unless we build our system. So this is the one which I have taken from the America's NIST the slide. What it says is that look carefully from left side, which is a basic research to pre-computed research to applied research to technology transfer. यहाँ तक fine है. हर एक आदमी करता है. यूनिवर्सिटी सिस्टम भी बोलते हैं हमने प्रोडक्ट बना लिया. आप रोज देखते होंगे न्यूज़पेपर में आते हैं कि उस लैब ने इतना बढ़िया इक्विपमेंट बना दिया. क्या कभी मार्केट में आते हुए देखा हमने उनको? सो जब वो लैबोरेटरीज में एंटरप्रेन्योरशिप में स्टार्टअप में जब बनता है तो फाइनल प्रोडक्ट क्यों नहीं आ पाता है? क्योंकि देयर आर गैप्स. एंड जो गैप फिल होता है, जो ये ब्रिज है, इसको कहा जाता है क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर. अगेन आई सेड दैट कि जो प्रोडक्ट बनेगा वो स्टैंडर्ड से बनेगा, जो बनाया जाएगा उसकी थर्ड पार्टी एवेल्यूएशन होगी, उसको एक्रेडिटेशन कहते हैं, और जो मेजरमेंट है वो SI को ट्रेसेबल होने चाहिए थ्रू NPL इन इंडिया. जब वो हो जाएगा देन इट कैन गो फॉर द टेक्नोलॉजी डिफ्यूजन एंड देन फॉर द मैन्युफैक्चरिंग अडॉप्शन. तो ये बड़ा गैप जब तक भरेगा नहीं, आज के दिन में इंडिया को इसको बोला जाता है कि वैली ऑफ डेथ है, कि हमने बना दिया उसके बाद हमको मरना ही मरना है क्योंकि वैली ऑफ डेथ है. सॉरी, वी हैव टू स्ट्रेंथन दिस क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर एंड मेक इट एज ए स्ट्रॉन्ग नेशन. एंड जो आत्मनिर्भर की बात है, आई थिंक पॉलिसी मेकर, द गवर्नमेंट, द एजुकेशनिस्ट, दे शुड वरी अबाउट दिस क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर. अमेरिका ने 440 सेंटर्स बनाए हुए हैं अक्रॉस द कंट्री. एनी पर्सन हु डेवलप्स इक्विपमेंट ही कैन गो देयर एंड गेट हिज इक्विपमेंट सर्टिफाइड. इंडिया के अंदर अभी ये सिस्टम हमारा भी डेवलप नहीं हुआ है.
जो लेबोरेटरी जो काम करती है बोलती है मेरा अच्छा है, और जब दूसरी लेबोरेटरी से दिखाता है कि उसे मैच नहीं होता है, देन हम आपस में लड़ बैठते हैं कि तेरा ठीक नहीं है मेरा ठीक है। कोई मतलब नहीं है, हम सारे गलत हैं जब तक कि हम अपने मेजरमेंट को एसआई से ट्रेसेबल नहीं करते हैं। सिमिलरली सॉफ्टवेयर का भी है, मोस्ट ऑफ द सॉफ्टवेयर अगेन वी गो फॉर द एप्लीकेशन वेज। जो फाइनल है मेट्रोलॉजी है, जो क्रिप्टो एल्गोरिथम है, वो अभी इंडिया ने बनाई नहीं है, जबकि NIST काफी आगे जा चुका है। इसलिए हमारे प्लेटफॉर्म जो है हमारे बनते नहीं है, हम खाली उनमें एप्लीकेशन बनाते हैं, तो ये भी बहुत थोड़ी चिंता की बात है। मेक इन इंडिया की बहुत बात आई थी कि सक्सेस होना चाहिए नहीं होना चाहिए, कई लोग अलग अलग राय रखते हैं। इसके चार कंपोनेंट हैं, एक तो इन्वेस्टमेंट है, कोई कंपनी बाहर से आके बिजनेसमैन कैन गिव यू मनी, लेकिन जो प्रोडक्ट इंडिया को चाहिए वो अलग चाहिए होते हैं, क्योंकि हमारी इन्वायरमेंटल कंडीशंस एंड डस्ट कंडीशंस एंड मेनी अदर पार्ट्स दे आर डिफरेंट देन द यूरोपियन एंड वेस्टर्न कंट्रीज। तो उसके लिए उस प्रोडक्ट में इनोवेशन चाहिए, तो उसके लिए हमको इम्पोर्टेड टेक्नोलॉजी को मॉडिफाई करना पड़ेगा। अब माना आ भी गए तो हमारा क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है कि नहीं है, कि मेरे को कोई प्रोडक्ट बनाना है वो इंटरनेशनल कंप्लायंस होना चाहिए, तो क्या हमारे पास क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है कंट्री में, वो कहाँ है, कहाँ जाएगा आदमी, तो वो क्वेश्चन हो जाता है। इसलिए जो मेक इन इंडिया वो जो है जितना सक्सेसफुल होना चाहिए था उतना नहीं हो पाया, एंड जो मैन पावर हमारे पास में है उनको भी अंडरस्टैंडिंग नहीं क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर की। तो जो पॉइंट 3 और 4 है, क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर और स्किल डेवलपमेंट, ये दोनों थोड़ा सा जो है वीक हो जाते हैं। ऑफकोर्स पिछले 5 साल में मैंने एनपीएल में थोड़ा चेंज करने की कोशिश करी है, सारे मेट्रोलॉजी को एक फोरम पे ले आया हूँ मैं, फिजिको मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इन्वायरमेंटल, बायोमेडिकल, मटेरियल्स मेट्रोलॉजी, भारतीय निर्देशक द्रव्य फॉर विच आई एम वेरी प्राउड ऑफ, बिकॉज हमने इसको इंडिया का जो है रेफरेंस मटेरियल बनाया हुआ है। मैं थोड़ा बाद में बात करूंगा इसके बारे में। एंड इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, अगेन आई एम प्राउड ऑफ इट दैट अगेन दिस इज माय ट्रेडमार्क। करीब करीब 3,000 इंडस्ट्री को हम सपोर्ट कर रहे हैं इंडिया में, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी नहीं है। इसके अलावा हम जो सार्क नेशन उनको भी हम सपोर्ट करते हैं, बट फॉर इंडिया 3,000 इंडस्ट्रीज नथिंग। इंडिया के अंदर करीब करीब 400,000 टेस्ट लेबोरेटरीज हैं एंड दे आर अनअकाउंटेड फॉर, उनको कोई देखभाल नहीं है, वो आके आपके टेस्ट कर जाते हैं, कोई क्या रिजल्ट देते हैं किसी को पता नहीं। तो उस क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर में वो 400,000 लैब जो है इंडिया की, उन सबको हमको लेके आना पड़ेगा। इट्स ए मेमोर टास्क एंड दिस रिक्वायर्स ए मॉडिफिकेशन ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी पॉलिसीज। जैसे मैंने कहा कि अभी डिजिटल इंडिया की हम बात कर रहे हैं एंड लुक द पॉइंट, आज हम जूम पे मीटिंग कर रहे हैं विच इज ए प्लेटफॉर्म डेवलप्ड बाय द चाइनीज गाइस। You see, we should have done our own. It's, of course, we are doing it, but they should be much powerful. But more than that is the cyber security of these ones. And usme sabse zyada important hota hai time ka, ki time stamping kitni accurately aap karte hain. To India ki jo aane, mere aane tak thodi poor thi, aane ke baad yahan ho gayi, and we are improving that. But world has already achieved a fractional uncertainty of 10^-18. So I am happy to announce you that last year we could get uncertainty of 2.8 nanosecond at NPL with respect to the BIPM in India, and we are one of the best 5 in the world as of now. We are only giving this time to ISRO, and ISRO ke jitne bhi launches hain, they are traceable to the Indian Standard Time. Humne isko aur aage badhaya hua hai, 5 center hum aur bana rahe hain secondary lab ki, along with the Ministry of Consumer Affairs, Legal Metrology. And in next 2 years time, these 5 centers will be ready. And therefore, after that, there is going to be a legal part in which all the person, either your mobile, your computer, any electronic device, is going to get synchronized with the Indian Standard Time of the NPL. And that will give you a strong cyber security. Because agar koi bhi crime ho gaya aapke usse, to timestamp ke through we can go to the culprit. Aaj ke din mein, since times are not same, and therefore the cyber crime people, they find difficult to identify the crime, the culprit. अब जो 5G की बात है, क्यों हम 3 nanosecond पे लेके आए? अगर हमको 5G का चाहिए, तो आप देखेंगे कि जो इसकी requirement है 65 nanosecond है. अगर 65 nanosecond का time अगर cut across India नहीं होगा, there is no way we can implement the 5G model in India. So many time hum to kehte hain ki hum 4G lag gaya, 5G lag gaya, but is it working at that efficiency?
So one has to look for that. And for that, all the scientific community should be vigilant about it. कि जिसके लिए हम पैसा दे रहे हैं क्या हम वो ले रहे हैं या हम यू नो सब स्टैंडर्ड आइटम पे काम कर रहे हैं बाय पेइंग द हाई प्राइस. सिमिलरली एयर क्वालिटी की बहुत सारी बातें हुई हैं इसके बारे में. वर्ल्ड में हर कंट्री का या हर कंटिनेंट का अपना एक मैकेनिज्म होता है सर्टिफिकेशन का. अमेरिका के अंदर EPA है, यूरोप के अंदर MSALT है जो NPL UK ने बनाया है. अनफॉर्चुनेटली इंडिया के अंदर कोई भी सर्टिफिकेशन एजेंसी नहीं थी एनवायरमेंटल मॉनिटरिंग. तो उसके लिए जितनी भी इंडस्ट्री होती थी अगर इक्विपमेंट की कॉस्ट अगर 2.5 करोड़ रुपया है तो उसकी जो कैलिब्रेशन कॉस्ट है हर 2 साल में वो करीब करीब 1 से 2 करोड़ रुपया होती थी. तो इसलिए कई लोग करवाते नहीं थे और इसलिए हमारी जो इक्विपमेंट मेजरमेंट थे वो सही रिजल्ट नहीं थे. सो आई एम वेरी थैंकफुल टू मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड डॉक्टर हर्षवर्धन जी हु हैव बीन वेरी वेरी प्रोग्रेसिव दैट इंडिया शुड हैव दिस. एंड अब हमारी अपनी सर्टिफिकेशन स्कीम होगी जो अब हम लॉन्च करने वाले हैं करीब, क्योंकि ये बहुत रिगरसली इंटरनेशनल इंटर कंपेरिजन से बनाई होती हैं. इसलिए एक फैसिलिटी को बनाने के लिए कम से कम 3 से 4 साल का टाइम लगता है. एंड देर इज नो शॉर्टकट्स इन मेजरमेंट बिकॉज इट नीड टू बी इक्वल टू द इंटरनेशनल स्टैंडर्ड. तो हमारा अब NPL ICS हो जाएगा पार विद द इंटरनेशनल यूरोपियन एंड अमेरिकन सर्टिफिकेशन स्कीम. तो ये बहुत सारी डिटेल्ड है जो मैं इसको स्किप कर दूंगा. ये बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, डेडिकेटेड है. ऐसे ही आजकल हमने देखा होगा कि या न्यूज़पेपर में देखा होगा कि छोटे इंक्यूबेटर में बच्चे मर जाते हैं, जो टेम्परेचर वो ठीक से रीड नहीं करता है, ब्लड प्रेशर ठीक से रीड नहीं करता. अगेन एवरीथिंग फॉल्स डाउन टू द एक्यूरेट मेजरमेंट. सोलर एनर्जी का भी ऐसा ही है. ये जो ग्राफ है मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि जब हम सोलर पैनल खरीदते हैं एंड मोस्ट ऑफ द सोलर पैनल दे आर इम्पोर्टेड फ्रॉम द चाइना. और किसी भी कंट्री के लिए जो सेट स्टैंडर्ड है वो है कि उसकी जो डिग्रेडेशन है दैट शुड बी 0.8% मैक्सिमम पर ईयर. इट मींस द पैनल विल सस्टेन फॉर 25 ईयर्स. अब होता क्या है कि जब हमारे पास वो कैपेबिलिटी नहीं है टेस्ट करने के लिए और हमारे पास ले आते हैं तो ये IIT बॉम्बे की और MNRE की स्टडी है वो दिखाता है कि 2 से 5% की डिग्रेडेशन हो रही है. इसका मतलब क्या हो गया कि जब 2% की डिग्रेडेशन हो रही है तो वो जो है 10 साल में हमारा पैनल खराब हो जाएगा. ये बहुत लॉस कंट्री को होगा कि 10-12 साल में अगर हमारा पैनल खराब हो गया तो जो 10 साल की एनर्जी का जो पैसा वो कौन पे करेगा. जबकि सेम कंपनी अमेरिका में जब बेचती हैं तो दे गो अराउंड सम 0.6 और उसकी जो लाइफ टाइम वो 30 साल हो जाती है. So question is that we are being cheated just only because we do not know how to measure the imported item. तो हम ठगे जाते हैं as a nation whole. ऐसी हमारी labs हैं, मैंने बताया करीब करीब 4 लाख test labs हैं, करती हैं बेचारी बहुत मेहनत करती हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता है कि उसको calibrate कैसे करें. तो calibrate करने के लिए certified reference material होते हैं और करीब करीब आज के दिन में इंडिया के अंदर 10,000 करोड़ रुपए के सर्टिफाइड रेफरेंस मटेरियल इंपोर्ट होते हैं एंड दैट ओनली बाय द लीडिंग लैब्स. चाहे खाने के हों, चाहे वाटर के हों, चाहे पेट्रोलियम के हों, चाहे इंस्ट्रूमेंट्स के हों, चाहे ओर के हों, मटेरियल्स के हों, यू रिक्वायर सर्टिफाइड रेफरेंस मटेरियल एवरीवेयर. तो इसलिए 2017 में मुझे लगा कि हमको भी अपना करना चाहिए. तो हमने भारतीय निर्देशक द्रव्य बनाया क्योंकि अमेरिका का जो सर्टिफाइड रेफरेंस मटेरियल है उसको स्टैंडर्ड रेफरेंस मटेरियल कहते हैं SRM. यूरोप के रेफरेंस मटेरियल को यूरोपियन रेफरेंस मटेरियल कहते हैं. तो हमने कहा कि भाई हम भी भारतीय, हमारा भी भारतीय निर्देशक द्रव्य होना चाहिए और हमने ये बनाया है. और ये क्यों इम्पॉर्टेंट है, ये थोड़ा ये ग्राफ आप समझेंगे तो समझ में आएगा कि ये जो स्ट्रेट लाइन है जो लेफ्ट येलो साइड में है, ये जो स्ट्रेट लाइन है आपके मेजरमेंट ऐसे फ्लक्चुएट होते हैं. कई बार आपकी बायस होती है, एक्चुअल रिजल्ट नीचे आपका ऊपर दिखाता रहता है. कई बार आपकी ड्रिफ्ट होती है. तो ये जो CRM है ये आपके सैंपल को कंट्रोल करता है. एंड जब तक ये आपका कंट्रोल सैंपल रहेगा जिसकी सर्टिफाइड वैल्यू होगी जो NMI करती है, आपके रिजल्ट कभी गलत नहीं हो सकते हैं. तो ये डायरेक्टली ये SI से ट्रेसिबिलिटी होती है सर्टिफाइड रेफरेंस मटेरियल. तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है. और जब हम अमेरिका से खरीदते हैं, अब कॉपर का जो स्टैंडर्ड सोल्यूशन है, आप कहेंगे 50 ml की प्राइस कितनी हो सकती है,
$534 है, ये बिना टैक्सेस के, और ये 2 साल पुरानी है। अगर आपको यूरिक एसिड अगर मेजर करना है तो 10 ग्राम का $736 है, एंड ये हाईली कंज्यूमेबल आइटम्स हैं। तो जैसे राइस की आपको गुणवत्ता निकालनी है तो एक बॉटल में 50 ग्राम का रखेंगे तो $445 है, और ये राइस फ्लोर खाली एक कंपोनेंट के लिए। तो वी नीड मल्टीपल, वी नीड फॉर पेस्टिसाइड, वी नीड फॉर हैवी मेटल्स, मर्क्यूरी के अलग, आर्सेनिक के अलग, कैडमियम के अलग, सब चाहिए होते हैं। तो अगर आपको करेंगे तो राइस की क्वालिटी को एश्योर करने के लिए हमको जो है कम से कम 30-40 रेफरेंस मटेरियल चाहिए। अब $500 मल्टीप्लाई 40 एंड दे विल कंज्यूम इन 1 month टाइम, इमेजिन हाउ मच वी नीड। तो ये सब देश में बनना चाहिए था, हमने इसको स्टार्ट किया हुआ है, एंड आई एम हैप्पी दैट वी हैव सक्सेडेड इन दैट। द फर्स्ट वन विच वी मेड वॉज द BND 4201 49 pure गोल्ड अलॉन्ग विद द इंडिया गवर्नमेंट मिंट एंड BRC, एंड इंटरनेशनल मार्केट में इसकी कॉस्ट है 2,25,000, इंडिया में आके इसकी कॉस्ट है 83,000 रुपीज, विच यू कैन बाय फ्रॉम द इंडिया गवर्नमेंट मिंट। तो कितना कम प्राइस हो गया हमारा इसका। ये FTIR के लिए हमने बनाया है, इसकी इंटरनेशनल कॉस्ट है 1 लाख रुपया पर पीस, और NPL इसको बना के बेचती है 15,000 रुपये में, और कम से कम हर एक फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री को इसकी रिक्वायरमेंट है। तो करीब करीब अकेले 100 करोड़ रुपया पर साल खाली इस अकेले FTIR की BND में इंडिया में खर्च होता है इंपोर्ट करता हूँ। ऐसी गैसेस का है जो इंपॉर्टेंट है, गैस मिक्सचर्स हैं, ये बहुत सारे हैं, सीमेंट के हैं, ये हमने बहुत सारे थोड़ा प्रोपोगेंडा भी किया वर्ल्ड मेटलॉजी में, काफी कंपनी हमने करी आसवी जिसमें वाटर का है। तो आज अब तक हमने 72 BNDs को हमने रिलीज कर चुके हैं, एंड वन ऑफ द बेस्ट इज द भारत पेट्रोलियम एंड हिंदुस्तान पेट्रोलियम, जहाँ पे कि हमने भारत 6 के लिए जो 10 PPM सल्फर चाहिए होता है उसका इंडिजीनियस बनाया हुआ है, और जो पेट्रोलियम इंडस्ट्री की भारत 6 के लिए जो सर्टिफाइड रेफरेंस मटेरियल की जो रिक्वायरमेंट है वो BND पूरी कर रहा है। कई हमारे सीमेंट के हैं, वो सीमेंट के जितने भी हैं वो इंडिया में यूज हो रहे हैं, और सीमेंट के कई जो BNDs हैं वो एक्सपोर्ट होने भी शुरू हो गए हैं। तो ये मेरी मास्टर स्लाइड है जिसमें मैं कहता हूं कि जो कन्फर्मेटी असेसमेंट है मीन्स व्हाट आई से इट इज दैट विद इन द अनसर्टेनिटी, एंड दैट रिक्वायर्स कैलिब्रेशन टेस्टिंग, दैट रिक्वायर्स सर्टिफिकेशन, इंस्पेक्शन, मेट्रोलॉजी एक्रेडिटेशन एंड स्टैंडर्ड्स आर रिक्वायर्ड, दे आर रिक्वायर्ड फॉर रेगुलेटर, दे आर रिक्वायर्ड फॉर कस्टमर। और जो सोशल बेनिफिट्स होंगे, आपकी क्वालिटी प्रोडक्ट होगी, हेल्थ, सेफ्टी, एनवायरमेंट, इकोनॉमी, एनर्जी, ट्रेड, योर प्रॉफिट, मैन्युफैक्चरिंग, इंडस्ट्रियल ट्रेड, मार्केटिंग, रेगुलेटरी प्रेशर, एवरीथिंग विल टेकन इनटू अकाउंट ऑफ दिस। NPL ने एक प्रिसीजन मेजरमेंट एंड क्वालिटी कंट्रोल का कोर्स किया हुआ है, यू कैन गो टू आवर वेबसाइट, लुक इनटू दैट, एंड इंटरेस्टेड पर्सन कैन गो 1 year डिप्लोमा फ्रॉम NPL एंड अंडरस्टैंड द डिटेल्स ऑफ द दिस मेट्रोलॉजी प्रोग्राम। सो अगेन जो मैं अब तक बोल रहा था उसकी फिर ये नियरली समराइजिंग स्लाइड है कि जब हम टेक्नोलॉजी रेडीनेस लेवल कहते हैं 1 से लेकर 9 तक, जिसमें हम कॉन्सेप्ट बनाते हैं, डेवलपमेंट करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, फाइनली ट्रेडिंग करते हैं, ये पूरी सीक्वेंस एक कंट्री के अंदर होनी चाहिए, और उस सब के लिए हमारे पास में मेजरमेंट हर जगह चाहिए होता है। एकेडमिया बगैर अच्छी साइंस के, रिप्रोड्यूसेबल साइंस के आप नहीं कर सकते हैं, उसके लिए आपको टेक्नोलॉजी चाहिए, उसके लिए आपको मेजरमेंट एक्यूरेट होना चाहिए। जब हम डेवलपमेंट करते हैं, प्रोटोटाइप बनाते हैं, टेस्टिंग बनाते हैं, तब आपकी उसकी वैलिडेशन होनी चाहिए, मेजरमेंट चाहिए। मैन्युफैक्चरिंग, क्वालिटी एश्योरेंस, प्रोसेस ऑप्टिमाइजेशन, इसके लिए आपको मेजरमेंट चाहिए। और जब आपको स्टैंडर्ड बनाने हैं, रेगुलेशन बनाने हैं, एज आई सेड इन द बिगिनिंग, बिजनेस करने के लिए भी आपको मेजरमेंट चाहिए। तो जो NPL है या जो क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है, इट कट अक्रॉस फ्रॉम एकेडमिया टू द इंडस्ट्री बिजनेस, एंड दिस नीड टू बी अंडरस्टैंड अंटिल अनलेस द कॉन्सेप्ट टू ट्रेडिंग इज नीटेड टुगेदर थ्रू द मेजरमेंट और द क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर, द इंडिया इज नॉट गोइंग टू बी द आत्मनिर्भर। सो टू बिकम आत्मनिर्भर हमको ये सब करना पड़ेगा, एंड इंडिया शुड नॉट टेक दैट वी हैव अ बिग पॉपुलेशन विल डू इट। सॉरी, छोटी छोटी कंट्रियां दे आर स्ट्रेंथनिंग देयर क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर वेरी वेरी स्ट्रांगली, श्रीलंका, वियतनाम, कंबोडिया, नेपाल, पाकिस्तान, इवन पाकिस्तान, अफगानिस्तान,
let us not underestimate it, because they started putting their building blocks very quickly. And I will tell you, the Bangladesh has almost become number one in textile industry across the world. The best textile comes from the Bangladesh. It is the branded. That is because they have done in the textile, they have gone from concept to the final product. They are worried about the quality infrastructure. So we need to worry about the quality infrastructure. And this is my last and favorite slide, maybe about last but one. The accurate measurement, it will make science scientific. It will make technology perfect. It will make environment clean. It will make energy sustainable. It will make healthcare affordable. It will make cybersecurity strong because of time stamping. International trade barrierless, and policies which will be nation building. Without measurement and traceable to this SI unit, इस चक्र को याद रखिए, ये चक्र अल्टीमेट है. So with this, it is our responsibility, and I also take all the responsibility to spread the quality infrastructure in the country. The logo, the emblem which is shown on the left top of this slide here, it says it is of the BIPM and devised in 1875, that our motto is for all times, for all the people. And since NPL is a part of that, so we look that this quality infrastructure concept understanding goes to each and everyone. And for that, I thank IPTA for inviting me and at least sharing my thought process to you all. With this, I thank you all. And now I can take the questions. Thank you, Dr. Aswal. It was a wonderful session and a great learning experience for all the physics teachers present over here. Now the session is open for questions from participants. Given the large number of participants and paucity, we will be able to have some selected questions only. I hand over to Dr. Yogesh now to conduct the question and answer session. Thank you, Vandana ma'am. Thank you so much. Before starting question and answer session, I would like to thank our distinguished speaker, Dr. D.K. Aswal, for the lucid, insightful, and informative lecture. It was indeed a very enlightening talk for our participants. Since we have a shortage of time, so I quickly move to the question and answer session. I can see a lot of queries from the participant here, but due to the paucity of time, I can take few questions. So the first question is from SL Arora. How is it more useful to define ampere in terms of electric charge than the practical definition in terms of magnetic field of current? Sir, just repeat the question. I could not get your question. Yes. Please come a little closer to the mic because. Okay. Sir, first question is asked from SL Arora, sir. How is it more useful to define amperes in terms of electronic charge than the practical definition in terms of magnetic field of current? You see, again, I said that all the SI units, they are now defined based on the fundamental constants of the nature. Electronic charge is the fundamental constant, and that is invariant. So the whole policy, whole the understanding of the SI unit is that it should depend upon the nature's constant, and therefore it has got the very, very much accuracy as compared to the conventional definition. Okay. Next question is from Vishwanath Banerjee. Is FPS unit system is still considered as the main unit system across the world along with SI and CGS? You see, there are two different things. When you go to the normal life, aaj bhi hum bolte hain ki hamari lambai itni inch hai, itni feet hai, because we are used to it. But when we are going to the science, when we are going to technology, when we are going to notification, government notifications, everywhere it is the SI unit.
and all those countries, those who have adopted, they follow the assignment. But of course, we have got the heritage of FPS, so they continue to be like that. Okay, sir. Third question is from Dr. Ajay Mahajan. Is it necessary to calibrate health application appliances periodically? What will be the frequency and how it can be done locally with its standards? You see, each equipment has got a different periodicity of the calibration. As I said that any measuring equipment, any means any, even your scale, 1 feet scale, that should be calibrated. And इसके लिए मैं आपको एक कहानी सुना देता हूँ जो मिस्र के जो पिरामिड हैं, इजिप्ट के जो पिरामिड हैं, वो उतने साल पुराने ही बना था और आज भी इंटैक्ट है. उसका रीजन ये था कि जो राजा का जो ये हाथ था, यहाँ क्यूबिट जो थी, उसको उसने ग्रेनाइट से उसका स्टैंडर्ड बनाया था. एंड ईच मॉर्निंग एवरी वर्कर शुड कैलिब्रेट हिज वुडन स्टैंडर्ड विद रिस्पेक्ट टू दैट. और जिसने वो कैलिब्रेट नहीं किया उसकी डेथ पेनल्टी थी. सो इफ दे वुड हैव नॉट बी सो स्ट्रिक्ट कंप्लायंस ऑफ दोज स्टैंडर्ड्स, वो पिरामिड कभी वहां होते नहीं आज. सो हेल्थ के केस में इट इज मोर सो इंपॉर्टेंट बिकॉज इट इज रिलेटेड टू द हेल्थ एंड देयरफॉर देयर रेगुलेटरी बॉडीज इन द कंट्री दे प्रिस्क्राइब फॉर ईच ऑफ द हेल्थ इक्विपमेंट. ब्लड प्रेशर का अलग है, टेम्परेचर का अलग है, ECG का अलग है. तो ऑल ऑफ देम दे नीड टू बी कैलिब्रेटेड. विदाउट कैलिब्रेटेड यू आर गोइंग टू गिव ए रॉन्ग रिजल्ट. ओके फाइन सर. नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम डॉक्टर दीपक कुमार. ही इज आस्किंग हाउ इज अनसर्टेनिटी मेजर्ड फ्रॉम 10 टू द पावर -4 टू 10 टू द पावर -10 इन मीटर्स. हाउ अ ट्रू वैल्यू इज कैलकुलेटेड. यू सी दिस देयर इज ए डॉक्यूमेंट कॉल्ड अंडरस्टैंडिंग ऑफ द अनसर्टेनिटी एट द Bureau of International Bureau of Weights and Measures, France. That's called a GUM document. Please go through them because it is a highly skilled and you know what I would say that elaborative work, and one has to understand how it is done. But it is, if you are interested, yes. In fact, most of the scientists should understand how to drive the uncertainty from the SI unit to the primary standard and then follow through. Okay, sir. Next one is from Pratika Dhawan. She is asking, please throw some more light on crypto algorithm. You see, when we have got the platforms, various platforms, that is SAP or Androids or any other platform. Now, we have got the length and the basic unit is now the 1 meter, which is defined in terms of the speed of light. So that is for the physical one. So similarly for algorithms, there has to be unit which is the internationally accepted. So NIST USA, PTB Germany, they are working upon that. And that will be put into the BIPM web meeting in next year. And therefore, we'll have the digital SI units for them. So they are under preparation, but developed country has already mastered those ones. And therefore, they are able to make their own new platforms for the softwares. Okay. Next one is from Dilip Bedi. Why India is not able to make standardized meters or weights? Are we doing something to standardize our measuring instruments? You see, there is a set protocol. The weight comes from BIPM to NPL. From NPL, it goes to the 5 regional reference laboratories of the country. From there, it goes to the almost each of the district. There are 1,600 weights and measure controllers across the country, and everybody should measure with respect to that. Unfortunately, somehow we people do not follow the protocols, and somehow we skip that. So it is not that India does not have the infrastructure. It is probably the complacency of the people that people do not worry about that. Okay, thank you, sir. Next question is from Dr. Agam Kumar Jha. He's asking how to say there is a no uncertainty in the value of constants like Planck constant, Boltzmann constant, electric charge, and Avogadro numbers. Yes, this is a very valid question.
basically when the Planck constants are measured, they are measured by various NMIs across the country. And they measure at least continuously for more than 5 to 6 years. Each year at the BIPM, the uncertainty values are measured. So decimal ke pehle 6 ank mein variation hota tha, aur refine kiya 7 ank mein hua, aur refine hua 8 ank mein hua. And then the BIPM votes for that up to 7 decibel, there is no change in value for any of the country. And therefore, let us truncate at this value and assume this as the uncertainty zero, because the absolute standard should have an uncertainty equal to zero. And therefore, this is a measure. Now, if you do scientific innovation, only what we can go from the current 10 to the minus 12 to we can go to 10 to the minus 14, but that will be again redefined. Okay. So next question is from Arun Kumar. Why India products are costly as compared to foreign product? And another in continuation of that, why Indian prefer to buy low cost product rather than durable products? ये तो आप अपने से पूछ लो भाई, आप सस्ते क्यों खरीदते हैं? सस्ता हम इसलिए खरीदते हैं क्योंकि एक वो देखने में अट्रैक्टिव है, बिकॉज जो चाइनीज मेड प्रोडक्ट है दे आर स्टैंडर्डाइज्ड विद रिस्पेक्ट टू आवर माइंड सेट ऑल्सो. What like, because you see, the marketing requires a huge amount of work. जब हमारे गणपति के वो आइडल बना के बेचते हैं इंडिया के अंदर, इट मीन्स दे हैव स्टैंडर्डाइज अवर ब्रेन सेट कि दीज आर द इंडियन पॉपुलेशन, विच काइंड ऑफ पीपल विल लाइक व्हाट काइंड ऑफ आइडल, और वो कौन से कलर पसंद करते हैं उसके बना के आते हैं. तो जब मार्केट में हमको पसंद आता है कि भाई ये मेरे को दे दो और सस्ता भी है तो आ जाता है. इंडिया में वी डू नॉट वरी अबाउट इट. And sometimes we want to earn more profit out of the less work, hard work. So, दोनों का mix होके आ जाता है. Yes, sir. Move on to next question. What is the impact of revision in the SI unit definition on the requirement of infrastructure of measurement in our country? Are we well equipped right now to effectively handle this change if there is an impact? Yes. See, for example, in length, we are perfectly okay. In mass, we have made 1 gram cubic balance. In ampere, we already have. And since we are the permanent member of International Bureau of Weights and Measure, under that agreement, any facility which India does not have, and if you want to take help of any of the NMI, those who have got that facility, we have right to get that. Okay. Next one is from Anil. There are many scales of measurement such as Mohr scale for hardness, Richard scale for earthquake, etc. How are these scales created? Please illustrate with an example. You see, again, scales are always created based on the magnitude. You see, even in when you make an X scale and Y scale, when numbers are too large and varying, you make a logarithmic scale. So similarly, if you take a hardness, if you take any scale, so scale will depending upon the range of the measurement. So nothing new in it. You see, when we are measuring the viruses, corona आजकल जो बात करते हैं हम लोग, उसके अंदर में protein देखना है, अंदर का structure देखना है, तो जो scale है वो scale आपका 1 nanometer से लेके 200 nanometer का scale है, and उसको measure करने के लिए आपको transmission electron microscope चाहिए. और अगर हमको ब्लड सेल वगैरह चाहिए तो हमारे माइक्रोस्कोप काफी है, और हमको अगर ऑब्जेक्टिव चाहिए तो हमारा रूलर ठीक है या वर्नियर कैलिपर. सो स्केल विल कीप ऑन वेरिंग डिपेंडिंग अपॉन द साइज एंड द शेप. ओके सर, नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम डीके पांडे. ही इज आस्किंग, बेस्ड ऑन योर असेसमेंट, हाउ लॉन्ग विल इट टेक अवर नेशन टू ट्रांसफॉर्म फ्रॉम डेवलपिंग टू डेवलप्ड नेशन? It is a time when each of the citizen of India understand the measurement, or at least top 30% of the people, they understand that what measurement is, what measurements are. Okay. Next one is from Pritika Dhawan. How the growing pandemic and tension among different countries
will affect our collaboration, trading, etc. with other countries? That is a little tough question, but if you see the international scenario, India heavily depends upon China for its import. अगर आपको API खरीदनी है, जो active pharmaceutical ingredients हैं जिससे medicine बनाते हैं, वो हम चाइना से खरीदते हैं. जो मेडिकल इक्विपमेंट हैं वो हम बाहर से खरीदते हैं. तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि हमारी जो ओवरऑल डिपेंडेंसी है इंपोर्ट पे ज्यादा है. जब भी साइंटिफिक लैबोरेटरीज में आप लोग प्रोफेसर्स हैं और जब आप इक्विपमेंट खरीदने की कोशिश करते हैं, तो गवर्नमेंट से फंडिंग लेके हम सोचते हैं कि एक बाहर का एक इक्विपमेंट आ जाए हमारे पास में, एक्सरे डिफ्रेक्टोमीटर आ जाए या एक स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप आ जाए. कभी हमने ये नहीं सोचा कि यार ये जब कोरिया जैसी कंट्री जो इतनी छोटी है वो बना सकती है, तो हम क्यों नहीं अपनी कंट्री में बना सकते हैं. तो मेरे हिसाब से अब वो टाइम आ गया है जहाँ पे कि हमको खुद से ही चीजें बनानी होंगी. और प्राइम मिनिस्टर ने तो बहुत बढ़िया राइटली सेड दैट कि हमको आत्मनिर्भर बनना है. तो आत्मनिर्भर बनेंगे कैसे हम? तो उसके लिए ये जो क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है, इसके बगैर नहीं बढ़ने वाले हम. जो मेजरमेंट है, अगर हमको एक अगर स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप बनाना है, एक ने ऑप्टिकल गन बनाई, एक ने गोनियोमीटर बनाया, एक ने वैक्यूम पंप बनाया, और तीनों की मेजरमेंट अगर अलग अलग अगर हमने उसको जोड़ के बनाया अगर, तो काम कभी नहीं करेगा. और एक आदमी सारे कंपोनेंट नहीं बना सकता, ये ऑब्वियस है. तो हर एक आदमी अपनी अपनी एक्सपर्टीज डेवलप करे, अपने अपने कंपोनेंट बनाए, लेकिन मेजरमेंट सबके ट्रेसेबिलिटी ऐसा ही हो. जो पांडे जी का जो क्वेश्चन था कि कब तक हो जाएगा, जिस दिन हमने ये करना सीख लिया, आई विल टेल यू हमको ज्यादा दिन लगने वाले नहीं है. राइट सर. सर नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम मारिया फारूकी. इफ लाइट ल्यूमिनेंस इंटेंसिटी इज कंसीडर्ड एज फंडामेंटल क्वांटिटी, व्हाई नॉट साउंड इंटेंसिटी इज गिवन प्लेस इन फंडामेंटल? Light intensity is different than the sound intensity. Sound intensity is nothing but the vibrations, and that's what it becomes the drive unit. So the fundamental constant are 7. They have gone from the rigorous one, and as the time passes, eventually there will be only one fundamental constant, and that will be the time. And if you see our Vedas, samay to chakra bolte hain hum log. So somehow if you go our methodology, old granths, जो वेद है हमारे, तो समय को बहुत इंपॉर्टेंट दिया करते थे. एंड आपने कई बार देखा भी होगी जो ज्योतिष है, बिना टूल के दे कुड प्रिडिक्ट ऑल दीज ग्रहस. तो जो समय है, जो टाइम है, इवेंचुअली साइंस विल इवेंचुअली कम सेकेंड एज द फंडामेंटल कॉन्स्टेंट फॉर एवरीथिंग. ओके सर. The next question is asked from Pragya Neponi ma'am. From where we can get examples of some specific gaps in specification of Indian product compared to internationally required specification? ये क्योंकि लाखों करोड़ों में products आते हैं, उसको कहीं एक जगह आपको मिलने वाला नहीं है. हाँ, but लेकिन आपको industry आजकल एक जो contactless thermometer आता है, हर जगह सिक्योरिटी गार्ड उनको यूज कर रहे हैं मेजरमेंट के लिए. आप इंडिया में देखिए, कोई उसको 2 फीट से मेजर कर रहा है, कोई 1 फीट से मेजर कर रहा है, कोई एकदम कोने माथे पे लेके आ रहा है. किसी को पता नहीं कि मेजरमेंट कैसे करना है. जो डिवाइस है, नोबडी इन इंडिया इज आस्किंग दैट आर दीज डिवाइसेस आर करेक्ट, ऑल ऑफ देम दे आर कमिंग फ्रॉम चाइना. जो मैंने अपनी एनालिसिस करके दिखाई थी, उसकी जो डिस्टेंस है वो 1 से 3 सेंटीमीटर के बीच की है. इट मींस इट शुड नॉट बी मोर देन 3 सेंटीमीटर फ्रॉम योर फोरहेड. अब आप कई बार देखो तो कई तो 1 फीट दूर से कर रहा होता है, कोई मेजरमेंट नहीं है. फिर जो सेंसर है वो किसी ने कैलिब्रेट नहीं किया हुआ है, अप्रूवल नहीं है उनकी. तो ये थोड़ी इश्यूज है हमारी कंट्री में. हमको इनफैक्ट मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर्स तो बोलती थी जागो ग्राहक जागो. तो जो जागो ग्राहक जागो जो बोलती है, वो इसलिए बोलती है कि जो आप खरीद रहे हैं, आप उसके लिए उसके क्वालिटी स्पेसिफिकेशन को चेक तो कीजिए. बट अनफॉर्चुनेटली हम लोग थोड़ा सा नेग्लिजेंस करते हैं पीछे.
Okay, right, sir. Next question is from Prashant Khare. He is asking, sir, we have so many great institute and scientists. Why we ignore the importance of measurement earlier? Also, the mass formula by Einstein relationship and frequency formula, relativistic correction are neglected. Why? You see, those are not neglected. Let me tell you, academically, we are very strong. अगर आप यूनिवर्सिटी सिस्टम से बच्चों के अगर मार्क्स देखेंगे अगर फिजिक्स में तो बहुत नंबर आते हैं, 100 में से 80, 85, 90, 95, 100. लेकिन रियल लाइफ में, प्रैक्टिकलिटी में क्या हम उसको रियलाइज करते हैं? एंड आई हैव गॉट अ रियल स्टोरी टू टेल यू कि मैं एक स्कूल में गया था, बच्चों से ऐसे डिस्कस कर रहा था, तो मैंने पूछा ऐसे भाई कितने बच्चों ने ओम्स लॉ को वेरीफाई किया हुआ है. अब ओम्स लॉ बहुत सिंपल है कि एक रेजिस्टेंस लिया, एक पोटेंशियोमीटर लगाया और करंट मेजर करी, बीच पर तो आया स्ट्रेट लाइन होना चाहिए. तो उसमें से एक बच्चे ने बता दिया कि सर मैं एक सवाल पूछूं. मैंने कहा कि हर एक आदमी बोलता है कि ये स्ट्रेट लाइन है, लेकिन मेरा कर्व कभी भी स्ट्रेट नहीं आया, मेरा लाइन जो हमेशा जो है इट वॉज ऑलवेज ए कर्व्ड वन. मैंने कहा वेरी गुड. तो मैंने तुमने क्या किया? बोला आई वेंट टू माय मैम एंड सेड कि मैम ये तो कर्व आ रहा है. तो सी गेव मी अ स्लैप, पर बोला कि तुम बेवकूफ हो, तुम्हें ये नहीं पता कि स्ट्रेट लाइन होता है. तो फिर मैंने दूसरे बच्चों से पूछा कि भाई इसको अगर स्ट्रेट लाइन नहीं थी तुम्हारी स्ट्रेट लाइन कैसे आती है? इनोसेंसी बच्चे की. बोला सर इसमें क्या बात है, हम तो पहले एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देते हैं, बाद में पॉइंट डालते हैं. नाउ इट इज द पॉइंट जहां पे कि इंडिया की साइंस मर चुकी है. Okay. जब हम उस लेवल से मैनिपुलेट करना सीख जाते हैं एंड वी फील दैट द मैनिपुलेशन ओनली कैन हेल्प अस इन गोइंग अवर थ्रू, हमको खाली मार्क्स आने चाहिए और फर्स्ट डिवीजन आने चाहिए, रैंक आना चाहिए, अवार्ड मिलने चाहिए, पेपर छपने चाहिए, इफ दैट इज ओनली क्राइटेरिया, तो जो हार्ड वर्क है ग्राउंड लेवल पे दैट गेट्स लॉस्ट. जब तक वो एजुकेशन पॉलिसी चेंज नहीं होगी तब तक हम आगे नहीं कर सकते हैं. तो फाइनली देन दिस बॉय केम, तो मैंने कहा आई थिंक यू आर गोइंग टू बी ए बिग साइंटिस्ट इन योर फ्यूचर, यू आर वेरी मच राइट. ना तो आपका वोल्ट मीटर कैलिब्रेटेड था, ना आपका करंट मीटर कैलिब्रेटेड था. नाउ यू आस्क योर टीचर और द मैन्युफैक्चरर जो उसको बनाया है, क्या एक बोर्ड पे एक बोर्ड रीड कर रहा है, दो पे दो कर रहा है, तीन बोर्ड पे तीन कर रहा है, पांच पे पांच कर रहा है? ऐसी एमीटर करो, जब दोनों के दोनों कैलिब्रेट हो जाएंगे आपकी लाइन स्टेट आ जाएगी. या फिर आप डिफरेंट रेजिस्टेंस से लेकर के करेक्शन फैक्टर निकाल लो और वहां से आप एरर निकाल करके उसको सेपरेट करो तो आपकी स्टेट लाइन आ जाएगी. ही डिड दैट एंड ही कुड गेट इट फाइनली स्टेट लाइन. तो ये काम हमको करने पड़ेंगे. जब तक ये नहीं सीखेंगे तब तक कुछ होगा नहीं. तो मैं जो मैं अपनी टॉक में बार बार यही इम्फेसाइज कर रहा था कि जो मेजरमेंट है उसकी अनसर्टेनिटी है वो हमको आनी चाहिए. ओके सर, नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम कपिल. ड्यूरिंग एक्सपेरिमेंट बेस्ड ऑन वर्नियर कैलिपर्स समटाइम देयर इज डिफरेंस इन MSR व्हेन वी यूज डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स, व्हाट कैन बी डन फॉर दिस? वही हम कह रहे हैं कि जो मैन्युफैक्चरर है जिसने बनाया उसके पास एक वर्किंग स्टैंडर्ड होना चाहिए. So anytime when we buy the school or college or university level equipment, we must also ensure that whether it has got a calibration certificate or not. आप लोग टीचर रहे होंगे, I don't know how many times we have asked the manufacturer कि वैसे calibration certificate कहाँ है और कब expire हो रहा है. जब मैं MSc में था और एक experiment किया था जीवन exploding का, वो पता नहीं कितने decades से उसमें था, उसकी सारी drift हो चुकी थी, लेकिन सारे बच्चे जो है वो पुरानी कॉपी से नकल मार मार के पूरी मिल जाती थी. आई डिडंट गेट हाईएस्ट मार्क्स इन माय एमएससी प्रैक्टिकल बिकॉज़ दे सेड कि तुमको पता नहीं है. ठीक है, मैंने कहा मेरा रिजल्ट आया नहीं. राइट, सो दो आई गॉट ए मार्क्स बट आई वाज हैप्पी दैट कि जो गलतियां थी वाकई में गलतियां थी. व्हेन आई लुक बैक तो फॉर्चुनेटली दो आई वाज अ गोल्ड मेडलिस्ट बट आई डिडंट गेट हाईएस्ट मार्क्स माय प्रैक्टिकल. रीजन बीइंग दैट आई वाज टू द माय एक्सपेरिमेंटल डाटा एंड सेड दैट कि ये प्रूव नहीं हो रहा, वैसे तो ये नहीं चलेगा. एंड द Examiner became very annoyed. He said that you are such a bright boy and you should have given this data. मैं कहाँ से दूँ, मुझे भाई नहीं है ये data. तो हमको जो fear होता है कि मेरी कुछ loss हो जाएगा इसमें और मैं
नंबर कम मिल जाएंगी, आई थिंक वो भी गलत है. तो समटाइम वी शुड बी फेयरलेस ऑल्सो अंटिल दैट इट इज नॉट हार्मिंग यू टू मच. अगर मेरे को हाईएस्ट नहीं मिली, कम नंबर मिली, तो चलता है, क्या फर्क पड़ता है उसको. ओके सर, नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम हिमांशु झा. व्हाई चार्ज इज नॉट यूज्ड एट प्लेस ऑफ एम्पियर इन फंडामेंटल एसआई यूनिट. इट इज बीइंग यूज्ड, ये तो मैं बता रहा था. हां, ये एम्पियर की जो डेफिनेशन है कि कूलम चार्ज है. राइट. एंड सर, नेक्स्ट क्वेश्चन इज इन हाई एनर्जी स्केल वी नेवर यूज एसआई यूनिट, इंस्टेड यूनिट स्केल इज यूज्ड. सो डज एनपीएल डू एनीथिंग फॉर हाई एनर्जी स्केल मेजरमेंट और नॉट? यू सी, जैसे मैंने को देखा होगा कि जो एसआई यूनिट है, आप जो मर्जी इसको इसके ले लो. अब जैसे हम ग्रह के डिस्टेंस नापते हैं, लाइट ईयर में नापते हैं, उसकी यूनिट लाइट ईयर है. बट लाइट ईयर अगेन इवन यू कंप्लीट इट विल कम इनटू द मीटर. सो व्हेन वी आर डूइंग साइंस, व्हेन वी आर डूइंग टेक्नोलॉजी, व्हेन वी आर डूइंग दिस वन, ओनली एसआई यूनिट हैव टू बी यूज्ड. इन नॉर्मल लाइफ वी कैन से एनीथिंग. सो यूजिंग अ डिफरेंट नॉमेनक्लेचर डज नॉट मेक एनी डिफरेंस टू द एसआई यूनिट. Eventually, the measurement, the calibration, the calculation, it will be based on the SI units. Sir, I also would like to ask one question. Can we still check the consistency of physics if we fix the values of all the fundamental constants? Repeat again. Sir, can we still check the consistency of physics if we fix the values of all the fundamental constants? You see, they are the seven fundamental constants based on which the SI units are defined, and they are not the theoretical values. They are genuinely measured by the National Measurement Institute of the world for years together, and then they are put up values. So there should be no confusion on the values of those ones. Yes, as our experimental capabilities will increase because of these values, the accurate values of that will go to further large number of decimals. Okay, so I think this is the last question for this session. Now I request to all the participants that if you have any more question and queries, then you can mail directly to Dr. Aswal sir. The email ID will be provided or shared in the chat box shortly. So thank you so much, sir, for sharing your views. Now I would like to invite Vandana ma'am for further proceeding. Thank you, Dr. Aswal, and thank you, Dr. Yogesh. Now I would invite Shri Shruti Bodh Agarwal, son of late Professor Ved Ratna and presently Deputy Director North, Directorate of Education, Government of NCT of Delhi, to share his reminiscences about his father. Sir, kindly unmute, sir. Hello. Ji, sir. Now yes, audible. Continue. Please continue, sir. First, I would like to thank IAPT for honoring my father. So, my father actually was a very good experimental physicist. Even before I was born in 1960, when I was just 1 year old, in 1963, he was Commonwealth Fellow. He was teaching physics in Rouse Avenue School. And when he went to England, University of London at that time, to do a degree in Associate of Education, Associate in Education, he went to 36 school in Britain, as he told us. And then he found that the teachers at that time in Britain, they used to encourage grade 11 and 12 pupils to innovate in physics experiments. So that had a great impact on him. And then when he came back, he returned. He was very passionate about innovation. And he was very, very sad at the state of affairs in our country. As Professor Aswal also said,
that we do not care about the measurements. I remember he was encouraging, he was making one activity where he encouraged the students that the students should actually estimate the measurements, right? For example, if you are seeing a wall, the student should be able to tell as much accurate, say, length of the wall or say length of the room or breadth of the room by just seeing it. So I think that is the thing that we should encourage today. And definitely, I had a great, I was very much impacted by him, although my subject was commerce, but definitely physics is very dear to me. Right now, as Deputy Director of Education in my own district, I always encourage science activities. And I will also ensure that IAPT collaborates with my district. And I want that maximum students should study science. And in order to make our country developed, we should actually encourage scientific temper, as my father also said. And we are actually very much obsessed with the marks that we get. And as Professor Aswal also said, and IAPT also says, that honesty is not respected in our country, even in education. We should be quality conscious. Every teacher who goes to a class should believe in quality education. I had the good fortune of working as a nodal officer of Right to Education Act in my Directorate of Education. So what I would just say that what my father stood for and what we should stand for is quality education, which involves more accurate measurement, and above all, it involves ethics. As far as science is concerned, we should encourage more people to study science. I am also of the opinion that right now, when we are giving science to our students in plus two level, we are again just seeing the marks. Even in my own directorate, I have seldom said that we should dealing those marks, and we just should see the interest of the student and offer science. And it is a bad notion that only intelligent and those students who get good marks, they can study science. Actually, science is, anyone can study science. And just how, when I, in the last lecture, Professor Vedantam lecture, I said that when Professor C.V. Raman can explain Raman effect to the students of class 8 in Chennai in 1930, when he won the Nobel Prize without using single mathematical equation, how is science difficult? So I would just conclude by saying that we should all work to make science education more popular, more interesting. We should be honest, and overall, we should encourage our teachers to be more quality conscious, even apply Right to Education section 24, which says the duty of teachers and which emphasize quality of education. And I hope IAPT will continue these activities. So far as I am concerned, I will help them in any way I can. Thank you. Thank you, Dr. Shruti Bodh Agarwal, for sharing your memories with your father. Now I would request Shri R.K. Tiwari, Vice President, IAPT RC1, to propose vote of thanks. Over to Dr. R.K. Tiwari. Tiwari sir, please unmute yourself. Tiwari sir, please unmute yourself. Tiwari sir, please unmute. Nahi ho raha. Sir, kar diya. Now. Ho gaya. Yes sir, please proceed. Sabhi ko namaskar. Aur vishesh roop se Dr. Aswal ko bahut bahut pranam. सबसे पहले तो मैं IAPT RC1 दिल्ली हरियाणा चैप्टर को
बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं वोट ऑफ थैंक्स प्रेजेंट कर सकूं। आज हम IAPT RC1 दिल्ली हरियाणा चैप्टर इस वेबिनार सेमिनार के माध्यम से आपदा को अवसर में बदलकर टेक्नोलॉजी की ओर कदम बढ़ा रहे हैं। यह बड़े सौभाग्य और गर्व का विषय है कि आज प्रोफेसर वेद रतन मेमोरियल लेक्चर में हमने भारत की अग्रणी संस्था के मुखिया NPL के डायरेक्टर डॉक्टर DK असवाल साहब को सुना, उनके अनुभवों को सुना। इनके अनुभवों ने हमें ये बताया है कि स्कूल लेवल से लेकर यूनिवर्सिटी और IIT लेवल तक कहाँ पर शिक्षा की कमी होती जा रही है, कहाँ पर हम ये तो सब चलता है इस धारणा को बढ़ाकर चल रहे हैं, जिससे हमारी क्वालिटी के जीवन के हर क्षेत्र में क्वालिटी का फर्क नजर आ रहा है। जैसा कि प्रोफेसर श्रीवास्तव साहब ने और भंडारी जी ने बताया कि डॉक्टर असवाल जी के असंख्य जर्नल्स में लेख छपे हैं, बहुत अनुसंधान इन्होंने किया, तो उन सब का अनुभव निचोड़कर आज इन्होंने बहुत ही अच्छे ढंग से जो चीज हमें बताई है उसको हम जीवन में लाने की कोशिश करेंगे। सर, मैं IAPT RC1 की तरफ से और जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं, जितने भी फिजिक्स टीचर्स हैं, जितने भी साइंस स्टूडेंट्स हैं, उनकी ओर से आपका हार्दिक अभिनंदन और आभार व्यक्त करता हूं। इसी के साथ साथ मैं अपने पूर्व प्रेसिडेंट्स श्री सूरज प्रकाश जी का, श्री डॉक्टर OP शर्मा जी का, प्रेजेंट प्रेसिडेंट प्रोफेसर VP श्रीवास्तव जी का, श्री KC ठाकुर जी का, अपने सभी EC मेंबर्स का, श्रुति बोध अग्रवाल जी का, KS यादव जी का, सिंजवानी जी का, सिंघल साहब का, जयवीर जी का, भारद्वाज जी का, देवराज जी का, सभी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। इसके अलावा डॉक्टर नकुल पाराशर जी का, प्रमोद कुमार TK जी का, KS उपाध्याय जी का, डॉक्टर राजेश डाइट प्रिंसिपल एंड चेयरमैन हैप्पीनेस करिकुलम फैकल्टी ऑफ फिजिक्स NCERT एंड RIE, डॉक्टर AK पांडे डायरेक्टर एल्कॉन ग्रुप्स ऑफ स्कूल्स, डॉक्टर DK पांडे NC जिंदल प्रिंसिपल, श्री SL अरोड़ा जी और जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं उन सभी का मैं हार्दिक अभिनंदन और आभार व्यक्त करता हूं। इसी के साथ साथ मैं यहां पर यह भी बताना चाहता हूं कि हमारे पूर्व प्रेसिडेंट्स और प्रेजेंट प्रेसिडेंट के साथ साथ जो RC1 दिल्ली हरियाणा चैप्टर की EC है, इसके जो मेंबर्स हैं, उन्होंने सदैव देश के सभी शिक्षकों विद्यार्थियों के साथ उनके उज्जवल भविष्य को बनाने के लिए निरंतर कार्य किया है। टीचर्स ट्रेनिंग भी हम कराते हैं, हैंड्स ऑन एक्सपेरिमेंट भी हम कराते हैं, तो इतने कार्यक्रम जो हम कर रहे हैं उन सब के लिए मैं आपका आभार व्यक्त करता हूँ। साइंस फोरम, दिल्ली साइंस टीचर्स फोरम एक बड़ी संस्था है, इसमें श्री कन्हैया लाल जी, श्री JP अग्रवाल जी, श्री PN वार्षणेय जी, श्री डेविड जी और असंख्य हमारे फिजिक्स के टीचर्स और साइंस के टीचर्स इन्वॉल्व हैं, वो भी आज इस लेक्चर को सुन रहे हैं, उन सबका मैं हार्दिक धन्यवाद करता हूं। इसी के साथ साथ ये आशा भी करता हूं कि भविष्य में जब भी हमें डॉक्टर असवाल जी की आवश्यकता होगी,
इनके अनुभवों की आवश्यकता होगी। ये हमेशा हमारे अध्यापकों का, हमारे स्टूडेंट्स का और हमारा मार्गदर्शन करते रहेंगे। और इसी के साथ हम श्री सूरज प्रकाश जी, डॉक्टर ओम प्रकाश शर्मा और वेद प्रकाश श्रीवास्तव जी के मार्गदर्शन में आईएपीटी को लगातार आगे बढ़ाते रहेंगे और देश, शिक्षक और बच्चों के हित में सदैव कार्य करते रहेंगे। मैं अपनी ओर से एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। सभी व्यक्तियों का तो मैं नाम ले नहीं सकता, लेकिन जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं, विशेष रूप से मैं MS भंडारी जी, योगेश जी, वंदना भांगा जी, प्रोफेसर श्रीवास्तव जी का बहुत बहुत आभारी हूं कि ये 24/7 डे एंड नाइट इस कार्यक्रम के लिए लगे रहे। हालांकि मैंने तो कुछ नहीं किया, मैंने तो सिर्फ हाँ में हाँ मिलाई, बाकी जो ग्राउंड लेवल पर काम किया है वो सब इन लोगों ने किया। और डॉक्टर ओम प्रकाश का और सूरज प्रकाश जी का जो मार्गदर्शन हमें मिला है इस कार्यक्रम के लिए, उनको भी मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। क्योंकि आज जिस मुकाम पर हमारी RC1 IAPT खड़ी है, दिल्ली हरियाणा चैप्टर, वो इन लोगों के अथक प्रयास से खड़ी है, जो हमारे पूर्व प्रेसिडेंट्स हैं, जो हमारे पूर्व सेक्रेटरीज हैं, ट्रेजरर हैं, उन सब ने लाकर खड़ा किया है। हाँ, मैं भी एक उसमें से एक छोटा सा पायदान हूं, लेकिन ये एक टीम वर्क है और टीम वर्क से ही सारी चीजें बनती हैं। और हम आशा करते हैं कि हम डॉक्टर असवाल जी से और जितने भी हमारे इससे पूर्व मुख्य अतिथि आए थे, स्पीकर्स आए थे, उन सभी के मार्गदर्शन को लेकर आगे चलेंगे और IAPT के RC1 दिल्ली हरियाणा चैप्टर को आसमान की बुलंदियों तक ले जाने का प्रयास करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। ओवर टू योगेश जी। थैंक यू सर। नाउ बिफोर एंडिंग द सेशन, आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट टू ऑल द पार्टिसिपेंट टू स्विच ऑन देयर कैमराज सो दैट आई कैन टेक ग्रुप फोटो। आई एम प्रोवाइडिंग द एक्सेस टू ऑल टू ऑन देयर वीडियोज, सो प्लीज जस्ट वेट फॉर अ 2 मिनट। Yes. Yes. Okay. Next. Yes, I'm clicking continuously photographs, so please be there. Smile, please. A big smile.
All the participants, please smile. Switch on your camera, please. All of you, please switch on your camera. Okay, thank you so much. Now, with the permission of chair, I would like to end the session now for all. Sir, may I? Srivastava sir? Srivastava sir, please unmute yourself. Srivastava sir? Sir, with the permission of chair, I would like to end the session now for all. So may I end the session now? Yes, please. Yes. So okay, once again, thank you all. Thank you all the panelists and participants. Stay home and stay safe. Thank you so much once again.